छींक हुजूर फरमाते अल्लाह को पसंद है और जमाई नापसंद है। छींक आती है इंसान को, हुजूर ने फरमाया किसी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, जो सुन रहा हो वो कहे यरहमुकल्लाह। तो छींक पसंद है और जमाई, फरमाया ये जमाई जो है सरकार फरमाते हैं शैतान की तरफ से, जितनी रोक सकते हो इसे रोको। तो शारहीन हदीस ने लिखा ये छींक पसंद है और जमाई नापसंद है। वजह क्या है? छींक चुस्ती पैदा करती है और जमाई सुस्ती पैदा करती है। तो जो चीज तबीयत में बंदे में फुर्तीलापन पैदा करे वो चीज अल्लाह को पसंद है।